तैयार हो जाओ ये जानने के लिए कि असल में क्या होता है जब आप छींकते हो। छींकना आपके शरीर का तरीका है अनचाहे मेहमानों को बाहर निकालने का, जैसे धूल, पराग या काली मिर्च भी, जो आपकी नाक में घुस जाते हैं। जब कोई चीज आपकी नाक के अंदर के छोटे बालों को गुदगुदी करती है, तो आपके दिमाग को एक सिग्नल मिलता है, अरे चलो इसे साफ करते हैं। तुरंत आपका शरीर एक गहरी सांस लेता है, आपकी छाती की मांसपेशियां कस जाती हैं और फिर बूम, हवा 100 मील प्रति घंटे तक की रफ्तार से बाहर निकलती है। इसी से वो कीटाणु उड़ते हैं। इसलिए आपको हमेशा अपना मुंह ढकना चाहिए। तो अगली बार जब आप छींको, याद रखना, ये बस आपके शरीर का सुपर हीरो मूव है कीटाणुओं को दूर रखने के लिए। जिज्ञासु बने रहो।